ये है जी दोस्तों फाइनल लुक इसकी हमारे माइक्रोवेव ओवन की। पहले भी आपने देखी और अब देखें। मैं दिखाता हूँ आप लोगों को पहले इसकी क्या हालत थी और अब देखें। माइक्रोवेव ओवन देखने में तो नए मॉडल का लग रहा है, लेकिन अभी मैं आप लोगों को इसकी कंडीशन दिखाता हूँ कि इसकी कितनी बुरी हालत है अंदर से। अभी ये हमारे पास जब आया है तो ये पेंट होने के लिए आया है, क्योंकि इसकी हालत जो है काफ़ी खस्ता हो चुकी है। ये देखें दोस्तों, इसके डोर को भी जंग लग चुका है, अंदर वाली इंटरनल शेल को भी जंग लग चुका है। अभी हम लोग इसको कंप्लीट यानी कि पेंट करेंगे। हमारा काम है इसको पेंट करके नया कर देना। कस्टमर की डिमांड है अंदर बाहर दोनों तरफ से इसको जो है पेंट करना है। उसके लिए दोस्तों ये वीडियो थोड़ी लंबी तो हो सकती है, लेकिन आप लोगों को उम्मीद करता हूँ देखने में बहुत मजा आएगा, क्योंकि हमने स्टेप बाय स्टेप एक एक स्टेप जो है मैंने इसके अंदर जो है वो क्लियर किया है, ताकि आप लोगों को किसी भी चीज़ का मसला जो है वो पेश ना आए। मेरी ऑलरेडी एक वीडियो इसके ऊपर मौजूद है माइक्रोवेव ओवन के कलर के ऊपर, लेकिन ये डिटेल के साथ दोस्तों वीडियो जो है मैंने बनाई है सिर्फ आप लोगों के लिए। इतनी मेहनत करने के बावजूद साथ साथ वीडियो भी जो है शूट की है, तो काफ़ी ज़्यादा टाइम भी लगा है। तो ये इसके एक एक पार्ट्स के बारे में मैंने इसके अंदर जो है दोस्तों आप लोगों के लिए जो है आसानी पैदा की है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगेगी। अगर आप लोग सियालकोट में हमारी सर्विसेज लेना चाहते हैं तो हमें कॉल कर सकते हैं, रब्ता कर सकते हैं हमारे साथ, और पूरे सियालकोट में हम लोग अपनी जो है सर्विस प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आप लोगों के माइंड में कोई भी सवाल हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करें, और अगर आप लोग हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो इसके दोस्तों हम लोगों ने कंप्लीट पार्ट्स जो है वो इसके अलग कर लेने हैं वन बाय वन करके। ये हमारी जो है पीसी बोर्ड अलग हो रही है, इसके बाद हीट गन भी अलग होगी, इसका जो यानी कि फ़ैन है वो भी निकालेंगे, जो यानी कि उसके बाद ट्रांसफार्मर है वो भी निकालेंगे, इसकी जो डोर बटनों की असम्बली है वो भी निकाल देंगे, यानी कि इसकी जो ड्रेन सॉरी क्या गया हूँ, स्विंग मोटर है वो भी निकाल देंगे। मुकम्मल यानी कि सामान इसका निकाल देंगे। नीचे वाला इसका जो पेंदा है वो भी जुदा कर देंगे इससे, सिर्फ बॉडी को छोड़ देंगे। बॉडी को छोड़ देंगे और उसके बाद इसको कलर करेंगे, और उसके बाद आप लोग वीडियो देखें। आप लोगों को वीडियो उम्मीद करता हूँ अच्छी लगेगी। कर लेनी चल, बस हाथ पीछे करना। बोला था भेज लेता है, भेज कौन ट्रांसफार्मर बाहर पीछे उधर
ये छोटी बाल्टी रखना, पड़ के रख ले, उन्हें पानी बंद कर। हमें आप लेट हो गया। Lagi aja mas, saya sedih. Itu fokus. Paper tape. That's right. ये है जी दोस्तों फाइनल लुक इसकी हमारे माइक्रोवेव ओवन की। पहले भी आपने देखी और अब देखें, मैं दिखाता हूँ आप लोगों को पहले इसकी क्या हालत थी और अब देखें। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करें, और अगर आप लोग हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद ही आई होगी। अगर आप लोगों के माइंड में कोई भी सवाल हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जो है हमारे से पूछ सकते हैं। अभी ये ओवन को जो है हम लोग चेक कर लेते हैं। चेक करने के बाद बेस को देख लेते हैं ये सही वर्क कर रहा है नहीं कि नहीं, फिर ये कस्टमर के हैंड ओवर करेंगे। अगर आप रोड सियालकोट में कहीं भी काम करवाना चाहते हैं तो हमारे नंबर पर जो है आप लोग रब्ता कर सकते हैं दोस्तों, 030455222230।